उसका झाट पता नहीं चलेगा किधर डालने के लिए नहीं देख रहा ना। हाँ लखनऊ गाड़ी रोक किए थे हम लोग कितना? लखनऊ गाड़ी हाँ ऐसे नहीं नहीं आधा गाड़ी से ज़्यादा तो लोड हो गया होगा ना ये भी नहीं हो गया होगा ना है कि नहीं है ऊपर है ना। पीछे ले लो। हाँ गाड़ी गिर गई है। वो मालूम है वो बड़ा पत्थर गिरा है उसको नहीं लोड करूँगा थोड़ा पीछे लो
पत्थर डाल दो। बता रहे नहीं बता रहे कुछ। वो भरा ही रहा है, तो आवाज देता था। उसको बताओ ना पुराना बॉडी लेवल है। अब मंगाऊं कि नहीं मंगाऊं गाड़ी यार? एक गाड़ी मंगा लूँ ना। टाइम पास होएगा, हाँ टाइम पास होएगा। रहने दो। रहने दो, उतना माल आ जाएगा ना पूरा, वाला माल इतना आ जाएगा ना। पूरा ऊंचा तक ढिगला बना देगी, बस वही लास्ट ही, इसके बाद कोई जाने का नहीं, इसके बारिश के बाद काम होएगा लग रहा है। पूछो पूछो पूछो। बस ये वाला भी चैन तपा कर लो। ये वाला भी चैन तपा कर लो ना।